नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टेनो एलाइड क्लासेस में। अगर आप राजस्थान हाई कोर्ट स्टेनोग्राफर वैकेंसी 2026 का इंतज़ार कर रहे हैं तो आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज हम बात करेंगे उस बड़े बदलाव की जिसे बहुत से अभ्यर्थी अभी भी सही तरह से नहीं जानते। दोस्तों, 13 जुलाई 2023 को राजस्थान हाईकोर्ट स्टेनोग्राफर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया था। उस भर्ती में इंग्लिश स्टेनोग्राफर भर्ती का जो स्पीड थी वो देखिए आप। हाँ जी, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो उस टाइम इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए जो स्पीड थी वो 90 WPM थी और 8 मिनट की डिक्टेशन निर्धारित थी। उस समय भर्ती में अलग से टाइपिंग टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट शामिल नहीं थे, लेकिन इसके बाद राजस्थान हाईकोर्ट द्वारा भर्ती नियमों में संशोधन किया गया। इन संशोधन में भविष्य में होने वाली राजस्थान हाईकोर्ट स्टेनोग्राफर भर्तियों के लिए कुछ महत्वपूर्ण बदलाव किए गए। इन बदलावों के अनुसार जो ऑर्डर है दूसरा वो मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, ये ऑर्डर निकला था 17/8/2023 को। इस बदलाव के अनुसार शॉर्ट हैंड स्पीड 90 WPM से हटाकर इंग्लिश शॉर्ट हैंड वालों के लिए 80 WPM पर मिनट, ओके, एंड 8 मिनट का टाइमिंग, और मार्क्स जो मिलेंगे नंबर वो हो गए 100 नंबर में से, और जो ट्रांसक्रिप्शन करना है वो करना होगा 60 मिनट में। ये था इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए। हिंदी स्टेनोग्राफर के लिए जूनियर पर्सनल असिस्टेंट अगर राजस्थान हाईकोर्ट में वैकेंसी आती है, और एक आई भी थी, तो उसमें एग्ज़ाम हुआ था 8 मिनट का डिक्टेशन 70 WPM की स्पीड पर, और उसमें 100 मार्क्स का पेपर था। साथ ही साथ इसमें एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट जुड़ गई थी वो थी ग्रुप सी में। लिखा हुआ है इसमें कंप्यूटर देयर विल बी स्पीड टेस्ट ऑन कंप्यूटर। इसका मतलब है आपको टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश का या जिसकी हिंदी शॉर्ट हैंड उस हिंदी का देना होगा, और साथ ही साथ इसमें एफिशिएंसी का भी पेपर जुड़ जाएगा। तो इसी के साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये नोटिफिकेशन 17/8/2023 को निकला था, और जो पुरानी वैकेंसी JPA राजस्थान हाई कोर्ट इंग्लिश स्टेनोग्राफर की निकली थी उसकी डेट 13 जुलाई 2023 थी। साथ ही साथ एक और बात आपको बताएंगे कि इसका मतलब यह नहीं है कि भर्ती शुरू हो गई है, बल्कि इसका अर्थ यह है कि जब नई भर्ती संशोधन नियमों के अनुसार जारी होगी तब उसमें यह प्रक्रिया लागू हो सकती है। मतलब चांसेस है वापस कि अब अगर वापस कोई वैकेंसी आ रही है राजस्थान हाईकोर्ट की इंग्लिश स्टेनो की या हिंदी की, तो इसमें चांसेस यही है। और इसलिए यदि आप अभी से तैयारी कर रहे हैं, जो सीरियस स्टूडेंट है और तैयारी कर रहे हैं, तो शॉर्ट हैंड पर प्रैक्टिस पर ही निर्भर ना रहें। टाइपिंग स्पीड और कंप्यूटर एफिशिएंसी की तैयारी भी साथ साथ शुरू कर दें, ताकि नई भर्ती पर आपको किसी भी प्रकार का परेशानी को ना देखना पड़े। और ध्यान रहे, अंतिम चयन प्रक्रिया वही होगी जो आने वाले ऑफिशियल रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन में प्रकाशित की जाएगी। इसलिए किसी भी अफवाह पर विश्वास न करें और केवल आधिकारिक सूचना पर ही भरोसा करें। यदि आपको ये जानकारी उपयोगी लगी हो तो यह वीडियो को लाइक करें, अपने सभी स्टेनो साथियों के साथ शेयर करें, और स्टेनो एलाइड क्लासेस को सब्सक्राइब करें। और अपना अगर कोई भी डाउट हो या कुछ पूछना हो तो कमेंट में JPA लिखते हुए वो डाउट को पूछे। थैंक यू वेरी मच। एंड साथ ही साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपनी टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाएं और एफिशिएंसी को किस तरह से करना रहेगा। धन्यवाद। इसको प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, और मेरे साथ जुड़े राजस्थान हाईकोर्ट स्टेनो की तैयारी के लिए। धन्यवाद। और टेलीग्राम में लिंक दिया गया है, उसको ज्वाइन करें, जिससे आपको लेटेस्ट जो भी न्यू अपडेट्स होंगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। थैंक यू वेरी मच।